सो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सभी। उम्मीद करता हूं फ्रेंड्स आप सभी बहुत ही बढ़िया होंगे। आज के इस वीडियो में मैं आप सभी को बताने वाला हूं द कॉफ स्नेयर। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो शुरू करते हैं और देखते हैं किस तरीके से करना है कॉफ स्नेयर। तो फ्रेंड्स पहला जो इसका स्टेप है वो है कि आपको इसमें बहुत ही लाउड विस्परिंग करनी है, यानी कि फुसफुसाहट की आवाज। जैसे कि फ्रेंड्स हम किसी को धीरे से बोलते हैं कुछ कि चुप रहो, धीरे बोलो, कीप क्वाइट। तो फ्रेंड्स इस तरीके से जब हम विस्पर करते हैं, यानी कि बहुत ही जो धीमी से आवाज होती है, उसको आपको काफी हाई लेवल में यानी हाई पिच में करना है इस तरीके से। हेलो, क्या हो गया, क्या कर रहे हो, हेलो। तो इस तरीके से जब आप ये साउंड निकाल पाएंगे, यानी कि बहुत ही ज्यादा लाउड विस्पर, तो ये हो जाएगा हमारा फर्स्ट स्टेप, लाउड विस्पर। तो फ्रेंड्स ये होने के बाद जो हमारा सेकेंड स्टेप है वो है आपको कॉफ करना है, क्योंकि फ्रेंड्स इसका नाम है कॉफ स्नेयर, यानी कि इसमें खांसने की आवाज तो आएगी, पर फ्रेंड्स खांसने की जो आवाज है उसको बहुत ही इनिशियल लेना है। तो खांसते किस तरीके से है लेकिन फ्रेंड्स इसको आपको बिल्कुल, अगर इस तरीके से आप लेंगे तो ये बहुत ही अजीब सा साउंड करेगा। इस वजह से आपको इसको थोड़ा सा, यानी कि इसका बिल्कुल इनिशियल पार्ट जो ये बस लेना है, और ये जो आपका हो जाएगा वो है सेकंड स्टेप। यानी कि पहला स्टेप हो गया लाउड विस्पर, सेकंड स्टेप हो गया इनिशियल पार्ट ऑफ द कफ, यानी कि बिल्कुल कॉफ करना है लेकिन खांसना है, लेकिन बिल्कुल हल्का जो इनिशियल पार्ट होता है वो ये। तो उसके बाद फ्रेंड्स जो थर्ड स्टेप है हमारा वो है मिक्सिंग बोथ द साउंड्स। अब फ्रेंड्स मैजिक यहां से शुरू होता है जब हम इन दोनों साउंड्स को मिक्स करते हैं आपस में। तो फ्रेंड्स इन दोनों साउंड को मिक्स कैसे करना है, पहला हमारा, दूसरा, तो इन दोनों को मिक्स जब हम करेंगे तो बन जाएगा। अब इसको आप अपने माउथ को थोड़ा बहुत एडजस्ट करके, यानी कि आपके लिप की जो पोजीशन है उसको एडजस्ट करके, अगर आप ओपन रखेंगे तो इस तरीके की आवाज आएगी, और अगर आप उसको हॉलो रखेंगे तो इस तरीके की आवाज आएगी। तो फ्रेंड्स अलग अलग वेरिएशंस भी आप इसमें से मतलब अपने माउथ को एडजस्ट करके कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स मैं उम्मीद करता हूं कि आप सभी को वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आ गया हो तो लाइक कर दें, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को जरूर दबा दें फ्रेंड्स, ताकि नोटिफिकेशन आपको मिले सबसे पहले। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए फ्रेंड्स मेरे वीडियोस को इसी तरीके से शेयर करते रहिए, चैनल को सपोर्ट करते रहिए, और कोई भी डाउट हो और कोई भी साउंड आकर आपको सीखना हो तो जल्दी से नीचे कमेंट करके मुझे बताइए। मैं मिलता हूं फ्रेंड्स आप सभी से अगले वीडियो में।